मित्रों अज अपने को है जीप रेंगलर ये इंजन च साउंड आ टिकिंग की वो हुण आपां फिक्स करांगे। गड्डी आ चलदी है टिक टिक की साउंड करदा है इंजन V6 आए 3.6 लीटर। हुण चैक करांगे ये हैड दे विचों साउंड आ रही है उस तो बाद तुहानूं बना के दिखावांगे। पूरी मॉन्स्टर लुक दे विच अमेरिकन एक्सपोर्टेड गड्डी है। तो कई भी अपने को जीप आई आ ये जीप पहले एक्सीडेंट सी सारी रीबिल्ड की है दोबारा तो ये थले डिफरेंशियल तो लोअर आर्म्स सारिया आप पाइया। ये भी जीप रेंगलर आ दोनों सेम आ बस आ जी जीप रूबीकॉन आ ये थोड़ी लॉन्ग आ तो जी रेंगलर है ये थोड़ी शॉर्ट आ। बाकी सेम इंजन दोनों 3.6 उच भी यही है। लो भी मित्रों हाफ फिटिंग है खुल गई है हम नैक्सट आप ये टैप्ट कवर खोलेंगे। यदा बैरिंग टुट गया आ देख सकते हैं बैरिंग के प्ले बहुत आई है बस। तो ये बदले हम आप नवा लिफ्ट लगे आए हैं हम ये चेंज करके यदि साउंड चेक करेंगे बिल्कुल सही है। तो ये थोड़ी प्रॉब्लम करके बैरिंग टुट गया ये अंदर का हम ये चेंज करके आप चेक करेंगे। ये खुल चुकी है यदि केम तो थोड़े थोड़े कट है ये लगता लिफ्टरां च थोड़ी साउंड आ इसलिए यदि केम थोड़ी कट गई होगी। लो भी मित्रों हम केम तो लिफ्टर है आप बदलता आ तो आ पई है यदि पुरानी कीमते का लिफ्टर ये प्रॉब्लम सी वो करके गड्डी की आवाज़ आती सी बिच। तो यह है अपनी जीप का टाइमिंग ये है अपनी लैफ्ट केम का कई पॉइंट आउट होंगे एक आ पॉइंट आउट हो के तो केम की थले आती है इतने टाइमिंग आ। बाकी यदि है राइट केम या लैफ्ट केम यदि है थले जाके इतने टाइमिंग आ। ये हैगी है रेंगलर रूबीकॉन इन्होंने सारे टाइमिंग एक ही आती है। फिटिंग आने की हो चुकी है इनटेक वगैरह लग रहा है तो बाद में हम गड्डी स्टार्ट करके आप चेक करांगे यदि साउंड। लो भी मित्रों हम अपनी जीप हो चुकी है रेडी तो हम ये साउंड हो चुकी है खत्म। हम ये एक आप केम चेंज की तो एक रॉकर पाया उन्होंने हम ये जिदा साउंड सही हो गई आ हम गड्डी कोई भी ज़्यादा खराबी नहीं है। हम यदि रह गई बस एक शीट लानी बाकी सारी जीप अपनी रेडी आ।